यहाँ पर बैठा पंछी कभी भी डाल ही हिलने से घबराता नहीं है, क्योंकि पंछी छूतिया है मनोज भाई, और तुम उससे भी बड़े छूती हो। क्या हाल आप सभी के। आज हम ऐसे जानवर के बारे में बात करने वाले हैं जिसने पूरे यूट्यूब कम्युनिटी का नजरिया ही बदल दिया। जी हाँ, मनोज दे। ये बंदा टेक यूट्यूबर भी है, व्लॉगर भी है, गेमर भी है, एक्टर भी है, राइडर भी है, और सबसे बड़ी बात ये बकचोद इंसान है मनोज दे, जो कि अपने वीडियो में टेक बातें कम और बकचोदी ज्यादा फैलता रहता है। यूट्यूब पर कोई मीम वायरल हुआ नहीं कि मनोज भैया उस पर वीडियो बनाना शुरू कर देते हैं। विनोद वाला जब मीम वायरल हुआ तो मनोज भैया ने वीडियो बना दिया, विनोद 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 भोसड़े में कौन था। ये वाला मीम जब वायरल हुआ तो मनोज भैया ने वीडियो बना दिया कि भोसड़े में कौन था। वैसे मनोज भैया था कौन उधर। कौन था? मेरा लंड था। कौन था? तो दिमाग की चोट, इसकी तो लंड था क्या? तो गाइस अभी हम लोग निकल चुके हैं, देख सकते हो मैं राइडर जैसा दिख रहा हूँ या नहीं, कमेंट में जरूर बताना। अरे मनोज भैया, इसमें पूछने वाली क्या बात है। राइडर तो कतई नहीं लग रहे हो, कतई भोसड़ पप्पू इंसान लग रहे हो। इनकी कोई वीडियो खोली नहीं की बकचोदी शुरू। इनके चैनल का नाम सिर्फ नाम में ही टैग है, बाकी पूरे दिन बकचोदियां फैलते रहते हैं। इसलिए मनोज भैया मैं आपको बोलता हूँ अपने चैनल का नेम चेंज करके बकचोदी वाला टैग रख दो। तो आज से कुछ दिन पहले मनोज भैया ने एक वीडियो बनाया था 1 मिलियन सब्सक्राइबर इन 1 डे सीक्रेट ट्रिक्स। तो चलिए देखते हैं उस वीडियो में क्या है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर मैं बताना चाहूंगा कि आपका यूट्यूब पे कोई भी सबसे पहला पॉइंट ही ये है कि कोई भी ऐसा ट्रिक्स नहीं है जिसको आप अपने चैनल पर अप्लाई करते हो तो आपका चैनल पूरा फाड़ के भागने लगेगा। ऐसा कोई भी ट्रिक्स नहीं है। अगर ऐसा ट्रिक्स होता तो मेरा आज 1.3 मिलियन सब्सक्राइबर ना हो करके हो सकता है कि सबसे बड़ा टेक क्रिएटर होता, 20 मिलियन प्लस, या फिर सबसे बड़ा यूट्यूबर मैं ही बन जाता। लेकिन ऐसा ट्रिक कुछ होता ही नहीं है। तो आखिर मेरे चैनल पर आपको वीडियोस क्या देखने को मिलता है? सबसे पहली बात कि मेरे चैनल पर आपको 800 वीडियोस में से 50% वीडियो जो है वो मोटिवेशनल टाइप का वीडियो आपको देखने को मिलेगा। सिर्फ मैं आपको कोशिश करता हूं कि मोटिवेट करने की। हाँ, ये बात तो है मनोज भैया, हमें सिर्फ मोटिवेट करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि संदीप बायसूर जी के दूसरे लर्न तो यही है, लौड़े का मोटिवेशन। बेंचो मनोज भैया सिर्फ बकचोदियां पेलते रहते हैं अपने वीडियो में, सिर्फ बकचोदी। आप जैसे आगे अच्छे से काम कर पाओ, ऐसा कोई आज तक मेरे चैनल पर ऐसा वीडियो आपको दिखेगा ही नहीं जहां पर मैंने कोई ट्रिक्स के बारे में बात किया कि हाँ ये ट्रिक्स आप लगा दो, इस बटन को प्रेस कर दो तो आपका एरोप्लेन जैसा चैनल उड़ने लगेगा। ऐसा कुछ होता ही नहीं, और मेरे चैनल पर ऐसा वीडियोस भी नहीं है। अच्छा मनोज भैया, फिर आपके चैनल पर ऐसा कोई वीडियो नहीं है तो फिर ये भांग भोसड़ा क्या है। अगर आपको यूट्यूबर बनना है तो जिंदगी में टेक चैनल कभी मत देखना। आप यूट्यूबर तो नहीं लेकिन लोगों को चूतिया बनाना जरूर सीख जाओगे। 10 पॉइंट वहां पर बात किया है, चाहे वो 2019 वाला वीडियो देखो या फिर 2020 वाला वीडियो देखो। 2 मेरे चैनल पे ऐसे वीडियोज है जिसमें अच्छा खासा व्यूज है, 2 मिलियन के अप्रोक्स दोनों में व्यूज है। तो उसमें मैंने बताया क्या है, आप लोग जाकर के वीडियो को देखोगे तो मैंने वहां पर कोई ट्रिक्स नहीं बताया। मैंने वहां पर 10 आइडिया शेयर किया है, खुद के एक्सपीरियंस को शेयर किया है कि मैं आखिर YouTube पे कैसे ग्रो किया। आज 4 साल मेरा YouTube पे होने लगा, तो बस अपने 10 पॉइंट्स को वहां पर ग्रो मैंने कैसे किया उस आइडिया को आप लोगों के साथ शेयर किया है, और मैंने बताया है कि मैंने क्या क्या चीजें किया था। हो सकता है आप कोई गलती करते होंगे तो इसको आप अपने में सुधार करो। गलती हम नहीं, गलती तुम कर रहे हो ये वीडियो अपलोड करके और लोगों को चूतिया बना के। बस लोग तो देखेंगे ही वीडियो, कुछ भी टाइटल डाल लेंगे, कुछ भी डिस्क्रिप्शन, और लोग वीडियो देखेंगे क्योंकि पब्लिक तो पागल है ही, और लोगों का चूतिया बनाना सीख जाएंगे अपन, और व्यूज आ जाएंगे और पैसे कमा लेंगे। बस यही तो चूतिया बनाना सीखा तुम लोगों ने। और मनोज भैया इस आगे वीडियो में बोलते हैं कि मेरे चैनल पर ऐसा कोई ट्रिक्स ही नहीं है जिससे फॉलो करके आप सब्सक्राइबर बढ़ा सकते हो। फिर 4 साल से क्या गांड बना रहे हो यूट्यूब पे, नहीं कुछ मतलब बकचोदिया वीडियो खोला नहीं कि बकचोदी शुरू। बस अंत में मैं यही कहूँगा कि अगर यूट्यूबर बनना है तो टेक चैनल मत देखो यार, अपने खुद से बन जाओ, क्योंकि ये लोग आपको सिर्फ चूतिया बनाएंगे यार। जिनके सब्सक्राइबर के खुद 10% व्यूज़ नहीं आ रहे, वो आपको क्या यूट्यूबर बनाना सिखाएंगे। अंत में मैं यही कहूँगा कि बहुत ज़्यादा बकचोदी होगा आज के वीडियो में। अगर तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, एंड यार किसी को हेट मत देना, मनोज भैया को भी हेट मत देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय। आईना ना देखना चाहे समाज मेरा, पूछे मेरा कल ना देख दे ये आज मेरा, खुद देख रोद दे ये मेरी गलतियां, मैं भी चल दिया मेरी सोच पे है राज मेरा। कान बंद आंखें बंद इनके मुंह पे ताले, इन पे जोर ना के सत्य पे प्रकाश डाले, बोले सच्चो उसके चेहरे पे तेजाब डाले।